बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आपके बच्चे को नज़ला ज़ुकाम हो जाता है, खांसी हो जाती है, अचानक 103, 104 बुखार हो जाता है, सांस में दिक्कत आती है, तो टेक इट ईज़ी। सबसे इम्पोर्टेंट है कि बच्चे का फ़ीवर सेटल करना। आप उसको पेनाडाल दे दें, नाक से जो पानी आ रहा है उसमें आप सेलिन नेज़ल ड्रॉप डाल दें या बैलून के साथ उसकी आप सक्शन करें जिससे सांस बेहतर हो जाए। बच्चा 1 साल से ज़्यादा है तो आप हनी आधा चम्मच सुबह शाम आप साथ में दे दें। बच्चे को कोई भी एंटीहिस्टामिन, बेशक आप 1 साल से बड़ा है आप उसको दे सकते हैं। बच्चे को आप स्टीम आप उसको दें, नेबुलाइज़ वगैरह बच्चे को करें तो 5 से 7 दिन में बच्चा बिल्कुल सेटल हो जाएगा। एंटीबायोटिक ना दें क्योंकि ये लाइटिक साइकिल है वायरस की जो 5 से 7 दिन में सेटल हो जाएगी। सबसे इम्पोर्टेंट है बच्चे को फ़ीवर सेटल करना, तो जी बच्चा बिल्कुल ठीक-ठाक हो जाएगा।